आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो कि WHO ने अभी अभी एक अलर्ट जारी किया है जो कि फॉर जो इंडियन कप सिरप है जो कि इंडियन कंपनी बनाती है उसके बारे में एक अलर्ट जारी किया है WHO ने। देखते हैं उसके बारे में क्या क्या न्यूज़ आया है, उसके बारे में क्या सच में वो बैन हो चुके हैं और उसके पीछे क्या रीजंस है वो बैन करने के पीछे। तो देखते हैं, हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए तो उसमें आपको पता चलेगा कि उसके कप सिरप के बारे में कौन कौन से कप सिरप है और उसके क्या क्या ड्रॉबैक्स थे, क्यों बैन किया गया है और उसके बारे में पूरा जानकारी आपको बता देंगे। तो हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। ओके। सो अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। देखो, ऐसे ही इंफॉर्मेशन ड्रग के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है इस चैनल पे हम प्रोवाइड करते हैं। अलग अलग तरह के जो ड्रग रेगुलरली हम यूज़ करते हैं उसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है वो पूरा हम इस चैनल पे इंफॉर्मेशन पर्पस के वीडियो बनाते हैं। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। आप लोग देखते हैं वीडियो पर सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ सब्सक्राइब करो और सपोर्ट करो। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो फोर इंडियन कप सिरप है वो WHO ने उसके बारे में जो अलर्ट जारी किया है, देखते हैं वो क्या है। कि जो भी कप सिरप है, प्रोमेथाजिन ओरल सॉल्यूशन जो कि एक है, और कोपिक्सामालिन बेबी कप सिरप है, मैकॉप बेबी कप सिरप है, और मैग्रिप यन कोल्ड सिरप है। ये जो चार कप सिरप है उस पे बैन लगाया गया है इंडिया में, क्योंकि उसके बारे में जो न्यूज़ है देखते हैं। तो दिस इंडियन मेड कप सिरप could cause acute kidney injuries to kid। मतलब जो ये चार कप सिरप है तो उसका जो ड्रॉबैक है वो कि किडनी फेल्योर पे छोटे बच्चों के जो 5 साल के पहले बच्चे हैं तो उनके किडनी पे उसका असर होता है और उसको किडनी को डैमेज करता है, इसलिए उसको बैन कर दिया है। और जो 66 चिल्ड्रन जो वेस्ट अफ्रीका नेशन में गैम्बिया में जो कि डेथ हो चुकी है 66 बच्चों के, उसके लिए जो इंडिया इंडिया की हरियाणा की कंपनी है जो बनाती है इस कप सिरप को, उसको जिम्मेदार ठहराया है। सो देखते हैं उसके बारे में क्या क्या कि WHO इज इशूड अलर्ट ऑफ 4 कंटेमिनेटेड इंडियन मेड कप सिरप एंड कोल्ड सिरप। दिस मेनली प्रिस्क्राइब्ड फॉर द पेडियाट्रिक यूज, जैसे कि कप हो गया और कोल्ड कप और जो होता है इसके लिए इसे यूज किया जाता है। और WHO has today issued a medical product alert for 4 contaminated medicine identified in the Gambia that have been potentially linked with acute kidney injury and 66 death among the children। इसके बारे में अभी तो जिस कंपनी वो बनाती है उसने अभी तो कोई रिएक्शन नहीं दिया है, लेकिन WHO ने तो इसे बैन किया गया है क्योंकि उसके बारे में जो गैम्बिया में 66 बच्चों की मौत गई, जान जा चुकी है। सो इसके लिए उसको बैन कर दिया है, इंडिया में तो अभी बैन कर दिया है। द फोर कप सिरप दैट आर बैंड इन WHO आर मैन्युफैक्चर्ड बाय द मेडियन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड लोकेटेड इन हरियाणा। This company is located in Haryana. This ingredient include diethylene glycol, एंड इथिलीन ग्लाइकोल, जो ये दो मेन इंग्रेडिएंट है विच इज द पॉइजनस एंड कैन बी फेटल। चेक टू फुल लिस्ट इंडियन मेड कप सिरप, दिस आर द एक्ट एज पॉइजनस। उसको ये जो दो इंग्रेडिएंट है वो पॉइजन लाइक पॉइजन एक्ट करते हैं। दिस इज फुल लिस्ट इंडियन मेड कप सिरप दैट आर बैंड बाय द WHO। सिरप टेस्ट में जो फेल हो गया है, मतलब जो पहले प्री टेस्ट करना होता है उसमें फेल हो गया है, इनमें स्वीकृत मात्रा में अधिक डाइथिलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल पाया गया। मतलब जितना अमाउंट होना चाहिए था उससे ज़्यादा उसमें डाइथिलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल पाया गया है। इसमें मिलावट भी पाई गई है जो कि कंटामिनेशन होता है, और जो भी दूसरा और कोई इंग्रेडिएंट आता है तो उसकी मिलावट भी इसमें पाई गई है। जिसकी वजह से विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जो WHO है उन्होंने इसके लेकर चेतावनी जारी की कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के कहा है कि निर्माता और इनके इन उत्पादों को लेकर सुरक्षा की गारंटी मुहैया नहीं कराई गई है। हो सकता है कि इन्हें गलत माध्यम से या बाजार में पहुंचाया गया है, लेकिन अभी तो इसलिए जो पता चल गया है, जितनी भी इंफॉर्मेशन है जो गैम्बिया में
66 बच्चों की मौत हुई है। तो उसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन लगी है, तो जिसमें किडनी फेलियर का जो बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, तो उसके लिए इसे बैन कर दिया है इंडिया में तो अभी। सो क्या है जो डाई इथिलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल है, वो क्या है और क्यों ये पॉइजनस एक्ट करता है, तो क्यों खतरनाक है इतना। तो विश्व के साथ जो WHO है, और उसने कहा है कि डाइथिलीन ग्लाइकोल यानी डीजी इंसानों के लिए जहरीला और जानलेवा भी है। जो अगर आपको जो इस मात्रा में लेना चाहिए उसे में होना चाहिए, अगर उसका अमाउंट अगर ज़्यादा हो गया तो वो इंसान की सेहत के लिए जानलेवा भी हो सकता है। इससे किडनी को नुकसान हो सकता है। हमारी बॉडी में जो किडनी है, सो उसे डैमेज होता है इससे। तंत्रिका के अनुसार पहुंचता है। नेशनल लेबोरेटरी ऑफ मेडिसिन के रिसर्च के पेपर के अनुसार इस केमिकल का इस्तेमाल उत्पादन जमे नहीं, कॉस्मेटिक और लुब्रिकेंट के किया जाता है। इसके इस्तेमाल से व्यक्ति कोमा में जा सकता है या फिर उसकी मौत हो सकती है। तो यही डाइथिलीन ग्लाइकोल का इंफॉर्मेशन है। सो द इंफॉर्मेशन इसलिए है कि आपको जो भी दवा लेनी है वो आपको अपने डॉक्टर से या हेल्थ केयर प्रोफेशनल से ही एडवाइस लेके लेनी चाहिए। यहाँ पे कोई भी दवा आप खुद मत लीजिए, आप अपने डॉक्टर से या हेल्थ केयर प्रोफेशनल से एडवाइस लीजिए, उनको बता दीजिए, तो आपको जो भी प्रॉब्लम है उनको बता दीजिए और उनसे हिसाब से आपको दवा लेनी चाहिए और जो भी मेडिसिन है वो लेनी चाहिए। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो, ताकि सबको पता चले कि जो भी ड्रग बैन हुए, जो भी कफ सिरप बैन हुए जो छोटे बच्चों के लिए हानिकारक है। सो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।